हेलो दोस्तों, क्या आप भी अपने जियो फोन से ईयरबड्स कनेक्ट करना चाहते हैं या फिर दोस्तों आप इसको कनेक्ट तो कर ले रहे हैं बट इससे कोई भी आवाज नहीं आ रहा है। तो बिल्कुल सैलू की क्या आज की वीडियो सबसे आसान तरीका बताने वाला हूं जिससे आप जियो फोन से कोई भी आप ईयरबड्स कनेक्ट कर सकते हैं और इससे आवाज भी आएगा दोस्तों, और इससे आप अच्छे अच्छे गाने भी सुन सकते हैं दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिए दोस्तों। और एक बात दोस्तों, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूलना। तो चलिए चलते हैं वीडियो को और कैसे कैसे क्या करना है सारा स्टेप जान लेते हैं। जैसा कि दोस्तों हम लोग आ चुके हैं मोबाइल के स्क्रीन पे, मैं जैसे स्टेप बताता हूँ सेम स्टेप आप भी फॉलो कीजिएगा। आपका भी दोस्तों जियो फोन से ईयरबड्स कनेक्ट हो जाएगा और इससे आवाज भी आएगा दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहे दोस्तों। और एक बात दोस्तों, वीडियो को अभी तक लाइक की तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूलना दोस्तों। देखिए दोस्तों, बात करें ईयरबड्स कनेक्ट की तो बहुत सारे लोग को दोस्तों सही तरीका नहीं आता कि कैसे आप ईयरबड्स कनेक्ट कीजिएगा। तो मैं आपको सबसे पहले आपको सही तरीका बताऊंगा, उसके बाद आपको जो भी आपका साउंड का प्रॉब्लम है उसको भी दूर कर दूंगा दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिए दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों जो भी आपका ईयरबड्स है इसको आपको ऑन कर लेना है दोस्तों। तो इसमें मैं प्रेस करके मैं अपना ईयरबड्स यहाँ पर ऑन कर लिया हूँ और आपको सिंपली फिर आपको जाना है जियो फोन में और आपको जो भी आपका सेटिंग ऐप है इसको आपको ओपन कर लेना है दोस्तों। तो मैं अपना जियो फोन यहाँ पर ओपन कर लिया हूँ और जो भी आपका जियो फोन में जो सेटिंग ऐप है इसको आपको ओपन कर लेना है दोस्तों। और जैसे आप सेटिंग ऐप ओपन करते हैं तो सबसे ऊपर आपको नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी का ऑप्शन मिलता है, तो आपको इसी पर जाना है दोस्तों। और आपको थोड़ा सा इसमें आपको नीचे जाना है और आप ये देख सकते हैं आपका ब्लूटूथ का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली आपको ब्लूटूथ को क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा ब्लूटूथ यहाँ पर बंद है, तो सिंपली आपको इसको ऑन कर लेना है दोस्तों। जैसे आप ब्लूटूथ ऑन कर लेते हैं तो आपको फिर दोस्तों थोड़ा सा आपको नीचे जाना है और यहाँ पर लिखता है विजिबल टू ऑल, तो इसको भी आपको ऑन कर लेना है दोस्तों। तो यहाँ पर इसको ऑन कर लेते हैं। आप बात करते हैं दोस्तों इसको कनेक्ट करने के लिए आपको क्या करना होगा कि फिर से थोड़ा सा आपको नीचे जाना होगा और नीचे लिखता है नियर बाय डिवाइसेस, तो सिंपली आपको नियर बाय डिवाइसेस पर ओके क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो डिवाइस है यहाँ पर सर्चिंग ले रहा है दोस्तों। तो यहाँ पर कुछ सेकेंड आपको वेट करना है जब तक दोस्तों कि आपका जो डिवाइस है यहाँ पर आपको शो नहीं करता दोस्तों। तो कुछ सेकेंड आप वेट कर लीजिएगा दोस्तों, जब तक आपका जो डिवाइस है यहाँ पर आपको शो कर देगा दोस्तों। अगर दोस्तों आपका डिवाइस यहाँ पर शो नहीं करता है, जैसा कि देख सकते हैं मेरा जो डिवाइस यहाँ पर शो नहीं कर रहा है, तो आपको री स्कैन का ऑप्शन देता है, तो आपको सिंपली आपको री स्कैन फिर से आपको क्लिक कर देना है और आपको डिवाइस है यहाँ पर फिर से सर्चिंग लेगा और आपका ईयरबड्स आपको यहाँ पर शो कर जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो ईयरबड्स यहाँ पर शो कर दिया है, तो सिंपली इस पर ओके क्लिक कर देगा दोस्तों। तो मेरा जो डिवाइस है यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा पेयरिंग हो चुका है और मेरा जो डिवाइस है यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। और जैसे ही कनेक्ट होगा दोस्तों यहाँ पर एक्स्ट्रा सिंबल आ जाएगा दोस्तों। तो मेरा जो ईयरबड्स है यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है दोस्तों। ये हो गया दोस्तों सही तरीका जिससे आप जियो फोन से ईयरबड कनेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। यह तो बात हो गई दोस्तों कनेक्ट करने की। अगर दोस्तों आपका कनेक्ट हो जा रहा है बट इसमें से कोई भी आवाज आपको नहीं आ रहा है, तब दोस्तों आपको क्या करना है कि सिंपली आपको इसी में आपको थोड़ा सा आपको नीचे जाना है और आपको लिखता है पेयर डिवाइसेस, तो सिंपली आपको पेयर डिवाइसेस पर ओके क्लिक कर देना दोस्तों। जैसे आप इस पर ओके क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारा आपको शो करेंगे, तो आपका जो भी आपका ईयरबड्स है दोस्तों उस पर आपको जाना है दोस्तों। तो मेरा नीचे वाला ईयरबड्स है तो इसमें मैं चल जाऊंगा और यहाँ पर आपको फॉरगेट का ऑप्शन है, तो सिंपली आपको फॉरगेट पर आपको क्लिक करना है और जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों फिर से आपको फॉरगेट का ऑप्शन आएगा, तो फिर से आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। और मेरा जो ईयरबड्स है यहाँ पर फॉरगेट हो चुका है दोस्तों। और फिर से आपको बैक जाना है और आपको जो नियर बाय डिवाइसेस दिख रहा है इसी पर आपको फिर से जाना है और आपको जो यहाँ पर डिवाइस है इसको आपको फिर से आपको पेयर करना होगा, तभी जो आपका आवाज का प्रॉब्लम है यहाँ पर आपको दूर होगा दोस्तों। तो मैं फिर से यहाँ पर पेयर कर लेता हूँ और जैसे ही मेरा यहाँ पर पेयर होगा तो मेरा जो साउंड का प्रॉब्लम आ रहा था यहाँ पर दूर हो जाएगा दोस्तों। तो आप भी दोस्तों इस स्टेप को फॉलो करके ईयरबड से आप जो आवाज का प्रॉब्लम है इसको आप सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना दोस्तों। वीडियो को थोड़ा लगा तो एक लाइक जरूर करना और अब तक चैनल को सब्सक्राइब तो फटाफट नीचे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूलना। चल मिलते कॉन्टेक्ट से साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।